दोस्तों, यदि आपको सूखी खांसी रहती है, जी हाँ दोस्तों, खांस खांस के आप दुखी हो चुके हैं, दवाइयां टैबलेट सिरप पी पी के आपने पैसा फूंक दिया, लेकिन ये सूखी खांसी नहीं गई। जबरदस्त पॉइंट है, मात्र उस पर मसाज करनी है और मूंग दाना लगाना है, फिर देखना आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। दोस्तों वो पॉइंट देखिए, हमारे इंडेक्स फिंगर में पड़ेगा, फर्स्ट जॉइंट से हल्का सा नीचे टुवार्ड थंब की साइड ये पॉइंट पड़ेगा। आपने क्या करना है, इस तरीके से इस पे मसाज करनी, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, डीप प्रेशर देके 2 मिनट इधर करना है और 2 मिनट दूसरे हाथ में करने, 3 सेट करना है दोस्तों, सुबह दोपहर शाम। फिर देखना ये सूखी खांसी थी, खांस खांस के आप दुखी हो गए थे, दूसरा व्यक्ति भी परेशान हो गया था आपसे, ठीक होने लग जाएगी।